वोल्टेज के बारे में कुछ बताइए। यह विद्युत ऊर्जा तापमान प्रभाव पर कार्य करता है। इसका उपयोग हम परिपथ को सुरक्षा करने के लिए किया जाता है। यह श्रेणी क्रम में होता है। इसमें जो तार होता है टीन और लेड का मिश्र धातु का बना होता है। इसमें जो प्रतिरोध होता है उच्च होता है और गलनांक निम्न होता है। प्रतिरोध उच्च होता है और गलनांक निम्न होता है। इसमें जब धारा अधिक तेज़ी से प्रवाहित होता है तो यह तार हमारा टूट जाता है या गल जाता है, ताकि हमारा परिपथ सुरक्षित रहे। इसमें जो रीडिंग करते हैं 1 से लेकर 10 एम्पियर के